What is the rule? Constructed in Bharat Mala is 30,000 kilometer. Length awarded up till now is 13,521 kilometer. Length completed 4,070 kilometer. DPR is in pipeline 16,500 kilometer. Bids invited 4,800 kilometer. And total expenditure till date is rupees more than 1 lakh crore. In Bharat Mala, we are already planning for making of 22 greenfield corridors with a total length of 7,600 km. It includes 5 express highway and 17 access control corridors. The total cost is 3.30 lakh crore and 2,800 km have been awarded out of 7,600 km. About the Delhi-Mumbai express highway, is one of the important express highway in the country. It is the highest length in the country now. The total length of this highway is 1,350 kilometer. The cost is approximately up to 1 lakh crore and 1,86,000 kilometer worth rupees 67,000 crore contracts have been awarded. Sir, it's a pleasure and pride for me that NHAI in this Delhi-Mumbai express highway have already make a international record, world record. In a one day, 12,500 cubic meter of concrete was laid down on a stretch of 2.54 kilometer of four lane length on the Delhi-Mumbai corridor on 2nd February. This is to be a world record achieved in this construction period. In the week of 8th to 15th January 21, record highway construction of 534 km was achieved. January end average was 28.5 km per day. Honorable Speaker Mahoday, it is a pleasure and pride for me. The latest data in the 8th January to 15th January in this week, 534 km road already has constructed. And the total average was coming to 28.5 km. But today, the information which I received, our construction record comes to 29.6 kilometers, means 30 kilometers per day. And totally up till now, 9,127 kilometers has already been constructed. And this is the first time the highest record achieved by NHAI in the history of the country. Sir, this is very important project, the Bharat Mala, which is going to change the face of our country. And our dream of Prime Minister to make India Atmanirbhar Bharat and making the Indian economy of $5 trillion and creating infrastructure of 111 lakh crore, 100% within 5 years. Total road infrastructure of the country will be equivalent like USA or even European country, and we will achieve that goal. That is a great achievement of our government. माननीय सदस्य, आप सप्लीमेंट्री पूछना चाहते हैं? माननीय सदस्य, क्वेश्चन नंबर 43 सर। प्रवेश वर्मा जी, माननीय मंत्री जी, सर मैं मंत्री जी का धन्यवाद करता हूं और सरकार का धन्यवाद करता हूं कि चार धाम परियोजना को उन्होंने स्वीकार किया और बहुत ही तेजी से उसके ऊपर में काम चल रहा है, जिससे जो हमारे डिवोटीज है उनको वहां पर सुविधा मिलेगी और उस क्षेत्र के लोगों को रोजगार मिलेगा और वो क्षेत्र का विकास होगा। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो इन सारे स्थानों पर पैदल चलते हैं और हमने तो बहुत सारे लोगों को देखा है कि लेट कर भी चलते। तो मैं माननीय मंत्री जी से ये कहना चाहता हूं कि क्या उन सारे लोगों को ध्यान में रखते हुए जो पैदल जाते हैं, क्या कोई फुटपाथ की भी कोई व्यवस्था की गई है ताकि उनकी सुरक्षा और सुविधा को ध्यान में रखा जाए और कोई एक्सीडेंट ना हो जो लोग पैदल जाते हैं और जो लोग वहां पर लेट कर जाते हैं, तो क्या कोई फुटपाथ की भी ऐसी कोई व्यवस्था है? हम सबके लिए बहुत प्रतिष्ठा का और
सम्मान का विषय है। ये चार धाम प्रोजेक्ट, इसकी लेंथ 825 किलोमीटर है। ये ऋषिकेश टू यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ इसमें जाता है। इसके साथ साथ टनकपुर से पिथौरागढ़ सेक्शन जो कैलाश मानव सरोवर के लिए जा रहा है वो भी हम बना रहे हैं, जिसका करीब 85% काम पूरा हुआ है। मैं आज इसमें बताना चाहूँगा कि ये टोटल प्रोजेक्ट की कीमत 12,070 करोड़ है। इसमें 53 प्रोजेक्ट्स है और 53 में से 40 प्रोजेक्ट सैंक्शन हुए हैं 671 किलोमीटर 9,474 करोड़ रुपए के। इसमें से 38 प्रोजेक्ट अवार्ड हुए हैं 646 किलोमीटर जो 8,378 करोड़ के हैं। 9 प्रोजेक्ट कंप्लीट हुए जो 78 किलोमीटर के 1,025 करोड़ के हैं। प्रोजेक्ट इन प्रोग्रेस ये 29 प्रोजेक्ट है 569 किलोमीटर जो 7,353 करोड़ के हैं। और टेंडर स्टेज पर 2 प्रोजेक्ट है 25 किलोमीटर के 605 करोड़ के और येट टू बी सैंक्शन 13 प्रोजेक्ट से 153 किलोमीटर के। अभी तक एक्सपेंडिचर इस पे 5,111 करोड़ हुआ है। मैं सदन को बताना चाहूँगा कि बाकी जो प्रोजेक्ट है 13 प्रोजेक्ट्स, उसमें रोड की विड्थ के बारे में सुप्रीम कोर्ट में मामला है जिसके कारण ये काम अभी तक हो नहीं पाया है। लिटिगेशन इन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट रिगार्डिंग एनवायरनमेंट एंड अदर रिलेटेड इश्यू। 13 प्रोजेक्ट्स कुड नॉट बी सैंक्शन पेंडिंग डिसीजन ऑन कैरेज वे विड्थ एंड द मैटर इज स्टिल सब जुडिस। द नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग हैज बीन शेड्यूल्ड ऑन 17/2/21। आउट ऑफ दिस 13 प्रोजेक्ट 5 आर ऑल्सो इन इको सेंसिटिव जोन। जहाँ तक सम्माननीय सदस्य ने जो बात कही है, मैं उनको विश्वास के साथ बताना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट की मान्यता से अभी हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री ने भी एक एफिडेविट दिया है और रोड के विड्थ के बारे में ये स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट होने के कारण मिलिट्री के इक्विपमेंट ले जाने के लिए उन्होंने जो एफिडेविट किया उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन प्रलंबित है। और वैसे भी हमने सुप्रीम कोर्ट के आदेश से भी एक आदेश निकाला है और निश्चित रूप से इसमें पॉजिटिव क्लियरेंस मिलेगा, ऐसा मुझे विश्वास है। और ये प्रोजेक्ट करते समय सम्माननीय सदस्य ने जो सुझाव दिया है कि पैदल चलने वाले लोगों के बारे में, तो सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद इस प्रकार की भी व्यवस्था पैदल चलने वाले यात्रियों के लिए कैसे हो सकती है, इसका प्रयास सरकार करेगी, ये मैं उनको विश्वास के साथ बताना चाहता हूँ। ये प्रोजेक्ट जो हमारे चार धाम प्रोजेक्ट के अटके हुए हैं, इसमें से ये जो प्रोजेक्ट है 53 में से 13 प्रोजेक्ट जो सैंक्शन है अंडर प्रोसेस है, वो 5 प्रोजेक्ट आउट ऑफ 13 आर इन इको सेंसिटिव जोन एरियाज है और अनादर 5 प्रोजेक्ट जो है वो बाईपासेस है। मैं विश्वास देना चाहता हूँ कि ये निश्चित रूप से जल्दी पूरा होगा। माननीय सदस्यगण, आपके कई नेताओं के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। मैं हमेशा प्रयास करता हूं कि प्रश्नकाल चले, जो आपका सबसे महत्वपूर्ण अधिकार है, लेकिन आपको जिन बातों और अपेक्षाओं के साथ जनता ने चुनकर भेजा है, आपका ये व्यवहार उचित नहीं है। और मैं आपसे पुनः आग्रह करता हूं, माननीय सदस्यगण, आप अपनी सीट पर विराजें ताकि सदन सुचारू रूप और निर्बाध रूप से चल सके। आप ही कहते हैं कि प्रश्नकाल होना चाहिए और प्रश्नकाल के समय आप नारेबाजी और तख्तियां उछाल रहे हैं, ये संसदीय परंपराओं के अनुरूप नहीं है।